नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बालाजी ELEC चैनल में। आज हम आपको बताएंगे हमारे पे 24 इंच का स्लिंग फ़ैन आया हुआ है और ये क्या काफ़ी आवाज़ कर रहा था कट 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 की। तो इसकी क्या हमने नीचे ध्यान से देखा, खोल के देखा तो देखो इसकी सीट कटी हुई है। चलो क्या हम इसे खराद वाले के पास भेजते हैं तो क्या इसकी कोयल वगैरह ख़राब हो जाएंगे और या लीटर पटक ख़त्म हो जाएंगी। तो हम क्या है इसे आपको इसी तरीके से दिखाएंगे फिट करके और दिखाएंगे कि ये किस तरह हिलता है इसमें डालने के बाद। और जब हम दोबारा तब रिपेयर कर देंगे तब नहीं हिलेगा दोस्तों। तो वीडियो को ध्यान से देखते रहना। चलो मैं पहले इस बैरिंग को ठोक के दिखाता हूँ आपको। मैंने सीट नहीं बनाई है अभी और मैं बैरिंग को ठोक के दिखाता हूँ। हमने इस पर एक इस तरह से पाइप ले लिया और ठोक देंगे हम दोस्तों से। ये देखो दोस्तों हमने ठोक दिया है और हमारा बैरिंग हिला है, दिख रहा है आपको हल्का सा। अब ये हमें इसे टाइट करना है, पूरा प्रॉपर टाइट करना है ताकि हमारे पंखे में आवाज़ ना आए किसी प्रकार से और ये दिक्कत ना करे। ये देखो काफ़ी हिल रहा है, बैरिंग लूज है, यहाँ पे सीट कटी हुई थी। तो हम क्या करेंगे इस कंडीशन में, चलो दोस्तों बताते हैं किस कारण से कटती है पहले तो, फिर उसके बाद मैं इसका सलूशन बताऊंगा आपको कि किस तरह हम ये टाइट कर देंगे बैरिंग। चलो ये किस कारण से कटा है दोस्तों ये दिखा देता हूँ आपको। ये कस्टमर का पंखा है, उसमें हमने हालांकि नया बैरिंग डाला जिससे कि हमारी सीट की कवर हो जाएगी। देखो ये बैरिंग हमारा पुराना था, कस्टमर का बैरिंग पूरा जाम पड़ा है, दिख रहा है आपको, ये हिल भी नहीं रहा, पूरी तरीके से जाम है। ये जाम होने के कारण क्या है उसकी सीट कट गई दोस्तों, जाम की वजह से ही सीट कट गई। और अंदर का जो देखो ये काफ़ी हिस्सा दिख रहा है आपको घिसा हुआ है, ये रूटर के साथ चलता रहा है और रूटर भी घिसा है और साथ में ये भी घिसा है दोस्तों। किस कारण से घिसा है? क्योंकि जाम की वजह से कस्टमर ने ध्यान नहीं दिया। जब इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आई, कट कट की आवाज़ आने लगी, जब जाके कस्टमर लेकर आए हमारे पास कि भाई साहब हमारे पंखे में शिकायत आ गई है, ये चल नहीं रहा है। तो हमने क्या करा, हम इस वायरिंग को डालते हैं फ्री करके या गैस भर के, तो ये वायरिंग कामयाब नहीं होगा क्योंकि इसकी सीट लूज हो चुकी है और उसकी मोटर की भी सीट लूज है, तो ये दोनों कामयाब नहीं होंगे दोस्तों। तो इस कारण क्या करेंगे हम, इस कंडीशन में हम नया वायरिंग डालेंगे सीधा। देखो मैंने नया वायरिंग डाला, नया वायरिंग डालने से काफ़ी टाइट हो चुकी है और जो थोड़ी बहुत बची है उसे हम क्या करेंगे, हल्की सी यहाँ पे देखो सापट पे हल्की सी LV की 2-3 बूंदे डाल देंगे, जिससे क्या है बैरिंग हमारा यहीं की ही चिपक जाएगा। हल्की जो सीट लूज है हमारा बैरिंग, ये जो LV है वो बना लेगी। ध्यान से देखना, अभी मैं दिखाऊँगा आपको, इसे अब हिलेगा नहीं दोस्तों। चलो हमने डाल के इसे 2-3 मिनट के लिए छोड़ देंगे, ठीक है। 2-3 मिनट हम इसे सूखने देंगे तसल्ली से। बैरिंग को देख लेंगे कहीं बैरिंग पे LV ना चली जाए, थोड़ा इस पर घुमा कर देख लेना है दोस्तों, ठीक है। ये देखो हमारा काफ़ी टाइट हो चुका है, अब 19-20 भी नहीं हिल रहा है, ना ऊपर नीचे हो रहा है दोस्तों, ये देखो, ठीक है, ना ऊपर नीचे हो रहा है और ना हमारे ये हिल रहा है किसी प्रकार से। अब क्या करेंगे हम, सूखने के बाद, ठीक है, इस टापे का कवर देख लेंगे, इस टापे की सीट लूज ना हो। कई बार क्या होता है टापे की सीट भी लूज होती है, कवर की जो सीट है ये लूज हो जाती है और इस कारण से क्या बैरिंग अंदर अंदर घूमता रहता है और आवाज़ करता रहता है, पंखा चलता नहीं है। जैसे लाइट सप्लाई देते हैं हम तो जाम हो जाता है, एक ये बहुत बड़ा कारण होता है दोस्तों, लाइट देते ही पंखा जाम हो जाना सीट का होता है। कई बार बैरिंग लूज हो जब भी हो जाता है दिक्कत। तो साथ ही साथ हम इसे भी देख लेंगे, यदि ये लूज है तो हल्के से टक उठा देंगे, इनकी कट मार देंगे हल्के से किसी सापट वगैरह से, जैसे मैंने बताया था आपको, इस तरह की चोंच लेके इससे हम कट मार देंगे। कट मारने के बाद या हल्की सी LV डाल देंगे बैरिंग की चारों तरफ और हल्का सा इसमें सीधा चिपका देंगे, इससे क्या हमारा बैरिंग जो है लूज नहीं होगा दोस्तों। तो कैसी लगी जानकारी